লোকসভার পর রাজ্যসভাতেও একটানা তৃতীয় মেয়াদে ক্ষমতায় ফেরার বিষয়ে চূড়ান্ত আত্মবিশ্বাস দেখালেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। বুধবার 7ই ফেব্রুয়ারি রাজ্যসভায় রাষ্ট্রপতির বাজেট বক্তৃতা জবাবি ভাষণ দেন প্রধানমন্ত্রী মোদী। শুধু তাই নয়, আগামী 5 বছরের জন্য তার সরকারি দৃষ্টিভঙ্গিও প্রকাশ করেন তিনি। প্রধানমন্ত্রী জানান, উন্নত ভারতের স্বপ্নকে সাকার করতে তৃতীয় মেয়াদের সমস্ত শক্তি প্রয়োগ করবে তার সরকার। তিনি বলেন, আমাদের সরকারের তৃতীয় মেয়াদ খুব বেশি দূরে নেই। কেউ কেউ একে মোদী 3.0 বলে। মোদী 3.0 উন্নত ভারতের ভিত্তিকে শক্তিশালী করতে তার সমস্ত শক্তি ব্যবহার করবে। দেশের উন্নতির জন্য রাজ্যগুলির উন্নতি প্রয়োজন বলে জানান তিনি। তিনি বলেন, রাজ্যগুলি এক পায়ে গেলে দেশ দুই পায়ে গোনো শক্তি পাবে। সৌর বিদ্যুতের কারণে বিদ্যুৎ বিল শূন্য হবে, এমনকি বাড়িতে সোলার প্যানেলের মাধ্যমে উৎপাদিত বিদ্যুৎ বিক্রি করার সুযোগ পাবে মানুষ। সারা দেশে পাইপের মাধ্যমে রান্নার গ্যাস সংযোগের নেটওয়ার্ক তৈরি করা হবে। ভারত বিশ্বের অন্যতম সেরা পর্যটন গন্তব্যে পরিণত হবে। ভারতীয় যুবশক্তি দেখবে গোটা বিশ্ব। লক্ষ লক্ষ স্টার্ট আপ তৈরি হবে, রেকর্ড সংখ্যক পেটেন্ট ফাইল করা হবে, গণপরিবহনের সংজ্ঞা পুরোপুরি বদলে যাবে, বুলেট ট্রেন চলবে এবং বন্দে ভারত ট্রেনের সম্প্রসারণ দেখবে দেশ। আত্মনির্ভর ভারতের দৃষ্টিভঙ্গির নতুন উচ্চতা স্পর্শ করবে। শক্তি আমদানির উপর নির্ভরশীলতা কমাবে ভারত এবং সবুজ হাইড্রোজেন ইথানলের মতো বিকল্প শক্তি উৎসের দিকে মনোযোগ দেওয়া হবে। ডিজিটাল ইন্ডিয়া, মহাকাশ অনুসন্ধানের মতো ক্ষেত্রগুলির ভবিষ্যৎ অত্যন্ত উজ্জ্বল। কৃত্রিম বুদ্ধিমত্তা বা AI এর সবচেয়ে বড় ব্যবহারকারী হবে ভারত। প্রধানমন্ত্রী মোদী আরও দাবি করেন, তাদের প্রচারের কারণে ভারত সহ গোটা বিশ্ব কংগ্রেস তথা UPA সরকারের 10 বছরের শাসন নিয়ে ক্ষুব্ধ। এটা কংগ্রেসের কর্ণফল। তিনি বলেন, কেন গোটা দেশ এবং বিশ্ব তাদের 10 বছরের শাসনে বিচলিত হয়েছিল? কেন গোটা দেশ এত ক্ষুব্ধ হয়েছিল? আমাদের কারণে এটা হয়নি, এটি তাদের নিজেদের কাজের ফল। আমরা কারো খারাপ চাই না। তিনি আরও বলেন, কংগ্রেসের আমলে ভারতীয় অর্থনীতি ফ্রেজাইল 5-এর অংশ ছিল, অর্থাৎ বিশ্বের 5টি ভঙ্গুর অর্থনীতির দেশের অন্যতম ছিল ভারত। মোদী সরকারের 10 বছরে ভারত বিশ্বের শীর্ষস্থানীয় 5টি অর্থনীতির মধ্যে উঠে এসেছে। जब हम हमारी सरकार के परफॉर्मेंस की बात करता NDA की जो गरीब कल्याण की नीतियों की बात करता थोड़ा सा अगर उस समाज को निकट से जानते हो आखिर कौन समाज है लाभार्थी कौन लोग झुग्गी झोपड़ी में किसको रहने के लिए जिंदगी गुजारनी पड़ रही है? किस समाज के लोग हैं? मुसीबतों से गुजरना पड़ता है, व्यवस्थाओं से वंचित रहना पड़ा है, कौन समाज है? हमने जितना काम किया है ना, ये SC ST OBC आदिवासी इसी समाज के लिए है। कच्ची बस्तियों में रहने वाले लोगों को पक्का घर मिला है तो मेरे इस समाज के बंधुओं स्वच्छता के अभाव में हर वर्ष बीमारी से जूझना पड़ता था उनको सर स्वच्छ भारत अभियान का लाभ देने का काम सभापति जी हमारी योजनाओं के तहत मिला है ताकि उसको अच्छी जिंदगी जीने का अवसर मिले। इसी परिवारों के हमारी माताएं बहनें धुएं से खाना पका पका करके अपनी स्वास्थ्य के संकट को झेल रही थी। हमने उनको उज्ज्वला गैस दिया, वो इन्हीं परिवारों को मुफ्त राशन हो, मुफ्त इलाज हो, इसके लाभार्थी यही मेरे परिवार जो समाज के इस वर्ग के मेरे परिवारजन हैं, जिनके लिए हमारी सारी योजनाएं काम कर रही है। आदरणीय सभापति जी, यहां पर कुछ ऐसा नैरेटिव रखा गया, कम से कम तथ्यों को इस प्रकार से नकारना किसका भला होगा? आप ऐसा करके अपनी क्रेडिबिलिटी भी खो रहे हैं, अपनी प्रतिष्ठा भी खो रहे हैं। आदरणीय सभापति जी, यहां शिक्षा के भ्रामक आंकड़े रखे गए, गुमराह करने का कैसा प्रयास होता है। पिछले 10 वर्ष में SC ST स्टूडेंट्स के लिए जो स्कॉलरशिप दी जाती है 10 साल में उसकी वृद्धि हुई है। इन 10 वर्षों में स्कूलों में हायर एजुकेशन में नामांकन की संख्या भी बहुत बड़ी है
और ड्रॉप आउट बहुत तेजी से कम हुआ। आदरणीय सभापति जी, 10 साल पहले 120 एकलव्य मॉडल स्कूल थे, आदरणीय सभापति जी आज 400 एकलव्य मॉडल। आप इन चीजों को क्यों नकारते हैं, क्यों ऐसा करते हैं, मुझे समझ नहीं आता। सभापति जी, पहले एक सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी थी, आज 2 सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटीज हैं। आदरणीय सभापति जी, ये भी सच्चाई है कि लंबे अरसे तक दलित पिछड़े आदिवासी बेटे बेटियां कॉलेजों का दरवाजा तक नहीं देख पाते थे। मुझे याद है, मैं गुजरात में जब सीएम बना तो मेरे लिए चौंकाने वाला एनालिसिस मेरे सामने आया। गुजरात में उमरगांव से अंबाजीपुरा बेल्ट आदिवासी बहुल क्षेत्र है, हमारे दिग्विजय जी के एक दामाद भी उसी इलाके में है। उस पूरे इलाके में साइंस स्ट्रीम की एक भी स्कूल नहीं थी। मैं जब वहां गया, अब उस इलाके में मेरे आदिवासी बच्चों के लिए साइंस स्ट्रीम की स्कूल नहीं होगी तो इंजीनियरिंग डॉक्टरी का तो सवाल ही कहां उठता है। ऐसी मिनिमम चीजें उन, और यहां पर क्या भाषण दे रहे जी, आदरणीय सभापति जी। और मैं बताना चाहता हूं, सदन को गर्व होगा, संतोष, आप उस सदन में बैठे हैं, वहां एक ऐसी सरकार आपके साथ बात कर रही है, एक ऐसी सरकार नेतृत्व कर रही है जहां कितना बड़ा परिवर्तन आया। आप उस समाज का विश्वास बढ़ाइए, उनका हौसला बुलंद कीजिए, वो देश की मुख्य धारा में तेजी से आगे बढ़े, उसके लिए हम प्रयास करें, सामूहिक प्रयास करें। आप देखिए, आदिवासी और हमारे SC/ST समाज के विद्यार्थियों का नामांकन, मैं कुछ आंकड़े रखना चाहता हूं। उच्च शिक्षा में SC विद्यार्थियों का नामांकन 44% बढ़ा है, उच्च शिक्षा में ST विद्यार्थियों का नामांकन 65% बढ़ा है, हायर एजुकेशन में OBC समाज के विद्यार्थियों का नामांकन में 45% बढ़ोतरी। और जब मेरे गरीब दलित पिछड़े आदिवासी वंचित उन परिवार के बच्चे हायर एजुकेशन में जाएंगे, डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, उस समाज के अंदर एक नया वातावरण पैदा होगा। और उस दिशा में हमारी कोशिश यही है कि मूलभूत समस्याओं का समाधान करने के लिए थोड़ा समय लगे, लेकिन मजबूती से काम करें, और इसलिए हमने एजुकेशन पर इस प्रकार से बल दे के काम किया है। कृपा करके, जानकारियों का अभाव है तो कहिए, हम जानकारियां दे देंगे, लेकिन ऐसे नैरेटिव मत बनाइए ताकि आपकी प्रतिष्ठा भी कम हो, आपके शब्द की ताकत खत्म हो जाए, आप पर दया आ जाती है कभी कभी। आदरणीय सभापति जी, सबका साथ सबका विकास ये नारा नहीं है, ये मोदी की गारंटी है। और जब इतने सारे काम करते हैं, मान लीजिए किसी ने एक कविता लिख करके भेजी थी, कविता तो बड़ी लंबी है, तो उसमें एक वाक्य है, मोदी की गारंटी का दौर है, मोदी की गारंटी का दौर है, नए भारत की भोर, नए भारत की भोर, आउट ऑफ वारंटी चल रही दुकानें, आउट ऑफ वारंटी चल रही दुकानें, खोजे अपनी ठोर। ब्यूरो रिपोर्ट, RE News।